हेलो फ्रेंड्स, एक छोटी सी चीज़ है, चलो मैं आपको बता देता हूँ। देखो, जब भी अपने गाड़ी रफ़ रोड में लेके जाएंगे तब गाड़ी ज़्यादा बाउंस होगी तब पीछे से मेटल टाइप नॉइस आएगा। वो क्यों आएगा, चलो मैं बताता हूँ। क्योंकि इसकी शॉकर अच्छा है, हर चीज़ अच्छी है, फिर भी एक चीज़ पे आप ध्यान नहीं देंगे। यहाँ पे आता है एक बम स्टॉप। बम स्टॉप ख़राब हो जाता है तो मेटल टू मेटल टच होने का नॉइस आता है। देखो ये कौन सी चीज़ का आता है, देखो ये रबड़ का आता है। ये पुराना है, ये ख़राब हो चुका है। ख़राब होने की वजह से मेटल टू मेटल टच हो रहा था तो इसमें पीछे नॉइस आ रहा था। ये नया वाला मैं आपको बताता हूँ। ये देखो, ये नया वाला आएगा, इसको डालने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। टोटल 500-600 के आसपास आएगा ये देखो, ये नया वाला, इसको डालने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ये ऐसी छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब।